अगर हम लोग दिल्ली से नैनीताल आ रहे हैं तो हमें रोड जो चॉइस करना चाहिए वो करना चाहिए बाजपुर टू कालाडोंगरी। बाजपुर टू कालाडोंगरी जब आप रोड चॉइस करोगे तो यहाँ की नेचुरलिटी, नेचुरल मतलब एक अलग ही लेवल का हिसाब किताब मिलेगा आपको, मतलब आनंद कुछ लुत्फ मिलेगा, लुत्फ का आनंद उठाना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ की ड्राइविंग बहुत अच्छी है। मैं बाइक से हूँ, ब्लॉगिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरा सबसे पहला ब्लॉग यही रहेगा। मैं आज से अपनी ब्लॉगिंग स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ कि कुछ मज़ा आ रहा है। मैंने बहुत दिक्कतों का सामना करने के बाद इधर का रोड चॉइस किया, और रोड चॉइस करने के बाद अलग अलग लेवल का कॉन्फिडेंस मुझे मिला है।